अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं आपकी दोस्त, आपकी होस्ट समीन ख़ान आज फिर आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आएगी। आज हम बनाएंगे क्रिस्पी फ्राइड चिकन। ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। क्रिस्पी फ्राइड चिकन बनाने के लिए हमें बहुत कम मसालों की ज़रूरत होती है और उन्हीं मसालों के साथ ये बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। इसका जायका बहुत अच्छा होता है। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है ये। आइए देखते हैं क्रिस्पी फ्राइड चिकन बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए हमें 1 kg चिकन चाहिए होगा। मैंने 1 kg लिया है। इसी के साथ 1 कप मिल्क लिया है। बहुत ही ठंडा दूध चाहिए होगा हमें इसमें। 1 कप मैदा लिया है। आप आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें मैंने 1 टीस्पून नमक लिया है और 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर लिया है। ये कुटी हुई काली मिर्च है। इसमें कुटी हुई काली मिर्च का इस्तेमाल करना है। चिकन में मैंने नमक ऐड करूँगी। मैंने 1 टीस्पून लिया। अगर आप चाहें अपने जायके के हिसाब से ज़्यादा और कम कर सकते हैं नमक को। और 1 टेबलस्पून इसमें हमने काली मिर्च कुटी हुई डाली है। नमक और काली मिर्च को चिकन में अच्छी तरह से मिलाएंगे। इसको अच्छी तरह से मिलाना है ताकि चिकन में अच्छी तरह से नमक और काली मिर्च लग जाए। ये आप देख सकते हैं मैंने इसमें अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दिया है। ये चिकन बनाने के लिए हमें सिर्फ काली मिर्च और नमक का इस्तेमाल करना है। जैसा कि पहले ही मैंने आपको बताया था कि ये रेसिपी बनाने के लिए आप जो काली मिर्च इस्तेमाल करें उसको घर पे ही क्रश कर लें। पाउडर फॉर्म में बिल्कुल ना यूज़ करें। कुटी हुई काली मिर्च का इसमें अलग ही जायका आता है। अब एक एक पीस हम लेंगे और किसी भी फॉक से उसको अच्छी तरह से गोद लेंगे ताकि जो भी हमने डाला है नमक और काली मिर्च इसमें चिकन में अंदर अच्छी तरह से चला जाए। और जो इसके रेशे हैं कांटे से गोदने पे ये होगा जो इसके रेशे हैं वो अच्छी तरह से टूट जाएंगे और ये बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। चिकन के पीस को हमें दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोद लेना है। कुछ इस तरह से देखिए, आप देख सकते हैं। इसमें एक एक पीस करके हम लेंगे और उसे बहुत अच्छी तरह से गोदेंगे। जितनी अच्छी तरह से फोक से आप इसे गोदेंगे उतनी ही अच्छी आपकी रेसिपी बनेगी। ये आप देख सकते हैं मैं बहुत कायदे से कर रही हूँ। ये हो गया है। अब मैं दूसरा पीस ले लूँगी। इसी तरह से एक एक करके आप पूरे चिकन को अच्छी तरह से गोद लीजिएगा। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बस थोड़ा टाइम लगता है। आप चिकन के पीसेस को अच्छी तरह से गोदिएगा। जितने अच्छी तरह से फॉक से आप इसके पीसेस को गोदेंगे उतनी ही अच्छी आपका चिकन बनके तैयार होगा। अंदर से बहुत ही जूसी और टेंडर रहेगा। इसको कम से कम 2 घंटे के लिए हम क्लिंग रैप लगा के रख देंगे जिससे कि ये थोड़ा गल जाएगा। अब ये देखिए 2 घंटे हो चुके हैं। अब इसे हम खोल लेते हैं। इसी तरह मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाती रहूँगी। इसके लिए प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और शेयर करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। 2 घंटे हो चुके हैं। चिकन बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब आइए शुरू करते हैं हम आज की रेसिपी बनाना क्रिस्पी फ्राइड चिकन। इसके लिए एक पीस मैंने लिया है। इसको ठंडे दूध में डिप कर लिया है। आप एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा कि दूध को बहुत ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। ठंडा दूध इस्तेमाल करिएगा। इसमें इसको अच्छे से डिप करेंगे और इसमें मैदे की कोटिंग लगाएंगे। चिकन के पीस में मैदे को चारों तरफ से अच्छी तरह से कोट कर लेना है। देखिए दबा दबा के प्रेस करके इसको अच्छे से चारों तरफ से कोट करना है, कोई भी जगह रह ना जाए। उसके बाद इसको हम फिर से मिल्क में डिप करेंगे डबल कोटिंग के लिए। ये आप देख सकते हैं ठंडे दूध में हमने डिप करा इसको एक बार और। उसके बाद फिर से हम इस पर कोटिंग करेंगे मैदे की। इस बार ज़्यादा प्रेस करिएगा। जितने अच्छे से आप प्रेस कर करके इसको करेंगे उतने अच्छे से उसमें फ्लेक्स बन जाएंगे। जैसे KFC आप खाते हैं उसमें बाहर उसमें वो स्किन के साथ होता है, ये विदाउट स्किन है, पर बिल्कुल सेम वैसे ही फ्लेक्स इसके ऊपर मैदे के बन जाएंगे। देखिए अभी मैं दिखा रही हूँ आपको। चिकन के पीस को अच्छी तरह से प्रेस करते हुए मैदे में कोट करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे फ्लेक्स बने हैं इसमें। इसी तरह से आप लोग भी करिएगा और जितना अच्छे तरह से इसको दबा दबा के हम इस पर मैदे की कोटिंग चढ़ाएंगे उतने ही अच्छे इसमें फ्लेक्स बनेंगे। इसको मैं प्लेट में रख देती हूँ और इस तरह से एक पीस में आपको और करके दिखा देती हूँ। एक पीस मैं और ले रही हूँ। पहले दूध में डिप करेंगे, फिर इसमें मैदे की कोटिंग चढ़ाएंगे
अच्छी तरह से प्रेस कर करके चारों तरफ से चढ़ाएंगे, कोई जगह रह ना जाए। अब इसको हम दूध में फिर से डिप करेंगे। अच्छी तरह से इसको डिप करना है और फिर से हम एक बार इस पर मैदे की कोटिंग चढ़ाएंगे। ये देखिए, इसको अच्छी तरह से प्रेस कर करके चारों तरफ से मैदे में लपेट देना है इसको अच्छी तरह से। जितने अच्छे से आप प्रेस करेंगे उतनी अच्छे से इस पर कोटिंग चढ़ेगी मैदे की। ये आप देख सकते हैं, चारों तरफ से कोट करना है। ये देखिए, इस पर कितनी अच्छी तरह से कोटिंग चढ़ गई है और कितने अच्छे फ्लेक्स बने हैं। इसी तरह से एक एक करके हम अपना पूरा चिकन को मैदे में कोट कर लेंगे। हमने सारे चिकन के पीसेस को मिल्क में डिप करके मैदे में अच्छी तरह से कोट कर दिया है। ये आप देख सकते हैं। इसको मैं एक बार और आपको दिखा देती हूँ, कितने अच्छे फ्लेक्स बने हैं इसके ऊपर। अब ये तलने के लिए एकदम तैयार है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो आइए चलते हैं इसको फ्राई करने। मैंने एक बड़ा पॉट ले लिया है, उसमें 2 कप मैंने ऑयल डाला है, उसे अच्छे से गर्म कर लिया। अब शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेल बहुत ज़्यादा गर्म है, इसमें हम पीसेस डाल देंगे अपने और उसे बिल्कुल भी हिलाएंगे नहीं। एक बार में 3 से 4 पीसेस ही डालिएगा, इससे ज़्यादा मत डालिएगा वरना ये कोटिंग उतर जाएगी। इसको बिल्कुल भी नहीं हिलाना है। हल्का सा इसका कलर चेंज होगा तो इसको मैं पलट दूँगी। ये देखिए, अगर आप इसको ऑयल में डालते के साथ ही हिलाएंगे या इसको पलटेंगे तो इसकी कोटिंग उतर जाएगी। इसीलिए इसको हल्का सा कलर चेंज होने दीजिए इसका। फिर हम इसको हल्के हल्के सारे पलट लेंगे। देखिए, कुछ इस तरह से। इसको हमें ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना है क्योंकि नमक और काली मिर्च डाल के हमने इसको इतने अच्छे से गोदा था और मैरिनेशन के लिए 2 घंटे रखा था, इसलिए उसमें ही अच्छे से गल गया है। अब देखिए, इसको मैंने 5 मिनट पकाया है और ये पूरी तरह से पक के तैयार है। इसको हम निकाल लेंगे। प्लेट में आप टिश्यू पेपर रख के इसको निकालिएगा जिससे इसका एक्सेस ऑयल वो एब्जॉर्ब कर ले। एक एक करके हम सब निकाल लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त बना है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। बहुत ही क्रिस्पी बना है, अंदर से उतना ही टेंडर और मॉइस्ट है। आप देख सकते हैं। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही जल्दी बन जाती है। बच्चों को बहुत ही पसंद आती है ये। इसी तरह हम बाकी के पीसेस को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ये बन चुके हैं। अब आइए इनको डिश आउट करते हैं। लीजिए, तैयार है हमारी आज की रेसिपी चिकन क्रिस्पी फ्राई। बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है इसकी लेयर, अंदर से उतनी ही जूसी और टेंडर है। खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है ये डिश। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। केचप के साथ, थाई चिली सॉस के साथ इसका जायका बहुत ही ज़बरदस्त होता है। बहुत कम मसालों के साथ एक बेहतरीन डिश हाजिर है आप लोगों के लिए। इसको एंजॉय करिए, इसको खाइए, खिलाइए और खुश रहिए। इसी के साथ इजाज़त लेती हूँ। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू फॉर वॉचिंग।